إن الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي قابل احترام بزرگوں خواتین اور عزیز نوجوان ساتھیوں اللہ سبحانہ و تعالی جو رب العالمین ہے اس نے اس کائنات کو بنایا انسانوں کو بنایا اور انسانوں کے جہاں میں بھیج دیا اور انسانوں کی رہنمائی کے لیے ازل ہی سے اللہ سبحانہ و تعالی کی یہ سنت رہی ہے کہ جب بھی قوم کو اللہ سبحانہ و تعالی نے زمین پر بھیجا اس قوم کی طرف اللہ سبحانہ و تعالی نے ایک پیغمبر کو بھیجا ایک ڈرانے والے کو بھیجا اور پیغمبر کے ساتھ اللہ سبحانہ و تعالی کی یہی سنت رہی ہے کہ ہر ڈرانے والے کے ساتھ اللہ سبحانہ و تعالی نے اللہ نے اپنا قانون اپنا پیغام کتاب کی شکل میں عطا کر دیا تو قوم کو یا جو سو صحیفے کی شکل میں عطا کر دیا بجز کتاب اور صحیفوں کا بنیادی مقصد یہ تھا کہ خود رسول جو اس قوم کی طرف بھیجے گئے ہیں اور وہ قوم جس کی طرف وہ رسول کتاب دے کر بھیجا گیا ہے دونوں اس کتاب پر اللہ کا جو سو کتاب حکم تسلیم کر لیں اور اللہ کے دیے ہوئے احکامات کے مطابق اپنی زندگی کو بجا لائیں اور دنیا اور آخرت میں کامیابی کا سودا تیار کر لیں زندگی کا سلسلہ ان چلا اور آج آدم علیہ السلام سے لے کر نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم تک جتنے انبیاء کرام کے نام اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس مقادیر لوح محفوظ میں لکھ دیے تھے وہ لوح محفوظ جو زمین اور آسمان کی تخلیق سے 50,000 سال پہلے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے رکھا کہ جس کے اندر قیامت تک ہونے والی ہر حرکت کو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے لکھ دیا ہے اسی کو مقادیر کہا جاتا ہے جس میں قیامت تک ہونے والے انسانوں کی تقدیر لکھ دی گئی ہے اس تقدیر میں جتنے انبیاء کا زمین پر آنا لکھ دیا گیا تھا وہ سارے انبیاء کا آنا ختم ہو چکا اب سارے نبیوں کی نبوت ختم ہو چکی صرف آخری نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کا سلسلہ جاری ہے باقی جتنے انبیاء کرام پہلے گزرے ہیں سب کی نبوت پہ مجھ کو اور آپ کو ایمان رکھنا ہے سب کے نبی ہونے پر مجھ کو اور آپ کو ایمان رکھنا ہے لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو نبی ہونے پر ایمان رکھنے کے ساتھ ساتھ آپ کی شریعت پر عمل کرنا قیامت تک آنے والی امت کے لیے لازم ہے اب اس دور میں قیامت تک جو بھی انسان زمین پر آئے گا چاہے وہ عیسائی کی شکل میں یہود کی شکل میں ہندو کی شکل میں مسلمان کی شکل میں یہ سارے کے سارے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے امتی ہی ہیں ایک امت کا حصہ وہ ہے جو امت اجابہ ہے یعنی میں اور آپ جو اسلام قبول کر چکے ہیں دوسری امت کا حصہ وہ ہے امت دعویٰ جو اسلام کی دعوت دن تک پہنچانی ہے میں اور آپ ان تک اسلام کی دعوت پہنچائے نہ پہنچائے اللہ تعالیٰ نے فرما دیا واللہ متم نوری ولو کلیہ کافرون اللہ اپنے نور کو غالب کر رہے گا خواہ کافر ہو یا مشرک کس کو کتنا برا ہی لگے عدیدان ملت یہ سلسلہ نظام اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے جس نظام کے تحت اللہ سبحانہ وتعالیٰ اس کائنات کو جو سو چلا رہا ہے ایسی باتیں میرے آنکھوں کے سامنے اور آپ کی آنکھوں کے سامنے نہیں ہیں جس کو میں اور آپ نہیں جانتے ایسی باتیں ہم سے پہلے ہو چکی ہیں جس کو میں اور آپ نہیں جانتے ایسی باتیں آنے والے دنوں میں قیامت تک ایسی ہونے والی ہے جس کو میں آپ نہیں جانتے بجز اس کے جو میرے لیے کامیابی والی بات ہے آپ کے لیے کامیابی والی بات ہے میرے اور آپ کے لیے اخروی اور دنیاوی فائدے والی بات ہے وہ بات اللہ نے مجھ کو اور آپ کو بتا دی قرآن مجید کے ذریعے وہ بات مجھ کو اور آپ کو اللہ تعالیٰ نے بتا دی قرآن مجید کو سمجھنے کا ایک ذریعہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی دے کر وہ بات اللہ تعالیٰ نے مجھ کو اور آپ کو بتا دی قرآن مجید کو سمجھا سب سے عمدہ طریقے سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھ کر اپنی آنکھوں سے کسی نے سمجھا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی الفاظ کو سن کر کسی قوم نے اگر اس قرآن کو سمجھا کسی قوم نے رسول کے اسوے کو آپ کے اٹھنے کو آپ کے بیٹھنے کو آپ کے چلنے کو آپ کے قول کو آپ کے فعل کو آپ کی خاموشی کو اگر عمدہ ترین طریقے سے کسی نے سمجھا تو صرف اور صرف سلف صالحین کی جماعت صحابہ کی جماعت نے سیکھا عزیزان ملت یہی میرے اور آپ کی زندگی کا نظام ہونا چاہیے کہ قرآن مجید زندگی کا نظام
कुरान मजीद पे चलने का निजाम नबी सल्लम की जिंदगी और नबी सल्लम की जिंदगी समझने का निजाम सहाबा की जिंदगी। इस जमात को छोड़कर, इस ग्रुप को छोड़कर जो हकीकी सलफ़े सालेहीन है, किसी और जमात, किसी और ग्रुप, किसी और आलिम, किसी और मुफ्ती, उनकी मंतिक, उनका कहना, उनका फतवा, उनकी मर्जी, उनकी लॉजिक हरगिज़ अल्लाह के करीब नहीं चल सकती। बस अगर सहाबा के मनहज पर किसी की बात तुलती है वही अल्लाह के करीब काबिले कबूल है। अब दुनिया में अमराब भेजे गए, ईमान का तकाजा यही है, कुरान मजीद, अल्लाह के नबी वसल्लम की ज़िंदगी और सहाबा का तरीक़ेकार। सहाबा को थामना इसलिए ज़रूरी है क्योंकि लाइव दीदार करने वाले हर अमल का, लाइव दीदार करने वाले कुरान मजीद की नुजूल का सिर्फ एक ही जमात है। कोई जमात क़यामत तक उठे इस बात का दावा नहीं कर सकती कि हमारे सामने कुरान नाजिल हुआ, हमने जिब्राइल को दिहिया कल्बी की नज़र में देखा, हमने अपने हाथों से कुरान को लिखा, हमारे सामने नबी सल्लम बैठते और मुझे कहते अलिफ लाम मीम लिखो जैद बिन हारिसा, अलिफ लाम मीम लिखो अबू बकर सिद्दीक। यही वो जमात है जिसको डिक्टेट कर कर कुरान लिखाया गया। ईमान का तकाजा ये तीन चीज़ों से जुड़ा है। दीदार मिलत ईमान के छः अरकान नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में यही जमात को बताए। पहला, अल्लाह पे मजबूती से ईमान रखकर ज़िंदगी गुजारना। दूसरा, फरिश्तों पर मजबूती से ईमान रखकर ज़िंदगी गुजारना। तीसरा, किताबों पर मजबूती से ईमान रखकर ज़िंदगी गुजारना। चौथा, रसूलों पर मजबूती से ईमान रखकर ज़िंदगी गुजारना। पाँचवा, आखिरत पर मजबूती से ईमान रखकर ज़िंदगी गुजारना। छठा, अच्छी और बुरी तकदीर पर ईमान मजबूती से रखकर ज़िंदगी गुजारना। ये छह बातों में मेरा और आपका ईमान वैसा होना जैसा कुरान में है, जैसा अल्लाह के नबी सल्लम का था और जैसा अल्लाह के नबी सल्लम को देखकर सहाबा का था। चांस का ईमान नहीं चल सकता क्योंकि हम में कई लोग ऐसे होंगे जो चांस में ईमान से खेल ले रहे। घर से अगर आप सफ़र पर निकले या ऑफिस के काम से आप सफ़र पर निकले, आपके बॉस आपको कुछ पैसे दे दिए, भाई सफ़र को जा रहे हैं 5000 रुपये रखिए। नहीं सर, ज़रूरत नहीं है पैसों की। बॉस ने कहा रख लो, खर्चा हो गए तो कर लो, नहीं हो गए तो वापस दे दो। कुछ लोग ऐसे भी होंगे जो इस्लाम को इस तरह चांस में ढकल रहे हैं। 5-6 बातों पर आखिरत है कि नहीं की, अच्छी बुरी तकदीर है कि नहीं है कि, जन्नत है कि नहीं है कि, जहन्नम है कि नहीं है कि, अल्लाह का वजूद कैसा है कि, रसूल कैसे थे कि, किताबें कैसे नाजिल हुई कि, फरिश्तों का नुजुल कैसा हुआ, ये नए मान के चलने से बेहतर है मान के चल लो। मर गए बाद अगर ये लोग सही निकल गए तो ये चांस का ईमान नहीं चल सकता। आपका दिल किसी बात की तरफ लेकर चले जाए पूरे करार के साथ, पूरी मजबूती के साथ, पूरे तवक्कल के साथ, हर जो सो बातिल बात को ठुकरा कर, हर वसोसे को ठुकरा कर, नफ्से अमारा को ठुकरा कर, आपको मुनज्जम ईमान रखना पड़ेगा। ये है वजूद इनका। अगर इनका वजूद नहीं तो तुम्हारे वजूद पे हंसते फिरो पड़ जिंदगी में। अगर इन चीज़ों का वजूद नहीं जो अल्लाह ताला ने कह दिया, इन चीज़ों का वजूद नहीं जो अल्लाह के नबी सल्लम ने कह दिया, इन चीज़ों का वजूद नहीं जिसके वजूद पर सहाबा के ईमान था, तो तुम्हारे वजूद पर भी तुमको शक आना चाहिए, तुम कहां से आ गए फिर। ईमान अदीदा ने मिल्लत बढ़ता जाता भी है, घटता जाता भी है। जैसे अमल नेक करते चले जाएंगे, जैसा इखलास होगा, जैसा तकवा होगा, जैसा अमल होगा, जैसा तवक्कल होगा, उसमें बढ़ोतरी होती चली जाएगी। और जैसा डामाडोली आते जाएंगी आमाल के अंदर, जैसे गुनाहों की मोहब्बत आते जाएंगी, समझो ईमान गिरता चला जाएगा। शेख साले मुजद्दी रहमतुल्लाह ने ईमान कमज़ोर होने के जो सो कुछ बातें बयान फरमाई, जिसके अंदर तीन बातें आपके सामने रखने की कोशिश करूँ अपने लिए आपके लिए, कि ईमान अगर कमज़ोर हो रहा मेरा आपका ये 6 चीज़ों पर, तवक्कल यकीन कामिल जो होना चाहिए वो कामिल नहीं है अगर, तो समझिए तीन बातें हमारे अंदर आ गई। सबसे पहली बात का तस्करा करते हुए शेख ने कहा, इंसान के ईमान की कमज़ोरी, मुझको और आपको निकलना है जुमे का खुतबा मजबूत ईमान की राह पर, अगर ये तीन राह है समझो मजबूत ईमान नहीं है, मजबूत ईमान की राह पे आना जरूरी है। पहली चीज़ शेख ने कहा ये, इंसान के अंदर अगर आदत बना चुका हो गुनाहों की तो समझो उसके ईमान में कमज़ोरी आ गई। बुराई को आदत समझ लेना, कल तक गाली देते थे, एक बार जबान से गाली निकल गई,
फिर गुस्सा आया, गाली दिए, गुस्से में आया तो दे दे रहा हूं मैं, फिर गुस्सा आया, गाली दिए। अब मेरा मिजाज ही बन गया, गाली देने का बर्दाश्त नहीं हो सकता, मेरे से सताओ मत वरना गालियां दे दूंगा, गाली गाली गाली। अब गाली आदत बन गई। समझो कि जब तुम्हारे मामलात के अंदर कोई गुनाह है जिसको तुम आदत बना चुके और समझते हो कि बस ये नहीं हो सकता मेरे से, तो समझो तुम्हारे ईमान के जो सो नीचे लेवल पर तुम चले गए। पहले जो सो कर्जे की जरूरत थी, बैंक से उठा लिए, इतना मलाल हुआ, इतना मलाल हुआ, इतना मलाल हुआ, फिर कुछ आजमाइश आई नहीं चाहते हुए गए, फिर इतना मलाल हुआ, फिर ऐसी आजमाइश आई कि बोले भाई नहीं, अब मजबूरी है, हिंदुस्तान में है तो लेना पड़ता, लेते जाओ खाते जाओ, लेते जाओ खाते जाओ, अब तुम सूद लेना और देना तुम आदत समझ ली, गोया तुम ईमान के जो नीचे लेवल में चले गए, कमजोर पड़ गया ईमान। ईद को आते थे लोग, जुमा को आते थे लोग, अब रात में जो सो जाना और फजर की नमाज को नहीं उठना, फिर उठ के बड़े ही इखलास के साथ खजा करना फजर की आदत बन गई तुम्हारी। नमाज को सोते पड़े रहना वही कुफर की अलामत है। जिसने सलाह का इनकार कर दिया, चाहे सुस्ती से कर दिया या काहेली से कर दिया या जानबूझ के कर दिया, उसने कुफर कर दिया। अब काहेली से भी करे तो कुफरी छे, अब आदत बन गई, अब कुफर को आदत बना ली। अगर आज के मुसलमान नमाज छोड़ना तो कुफर, कोई दो राय नहीं है उसमें, अब वो आदत बन गई साहब। आप सोचिए ईमान कहां रहा, कुफर का ऐलान हो रहा, ईमान का तो तस्करा ही नहीं है, फिर वहां पर ईमान के लेवल गिरते चले जा रहे हैं। कब? जब गुनाहों को इंसान जो आदत बना लेता है, चाहे पहली सफ में नमाज पढ़ने वाले लोग होंगे, सदका खैरात करने वाले लोग होंगे, जकात दें तो बस पूरी बस्ती पे निछावर हो जाएं, लेकिन जो सो नमाज पढ़ने वाले ऐसे भी लोग नहीं है कि नमाज नहीं, आदत हो गई। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हदीस में इरशाद फरमाया, कहा मेरी सारी उम्मत खैर से रहेगी, मेरी सारी उम्मत खैर से रहेगी सिवाय उस शख्स के जो गुनाहों को खुलेआम करता फिरता चला जाए, यहां तक के रात के अंधेरे में होके गुनाह करता है, लेकिन अल्लाह रात के किए हुए गुनाह पर पर्दा डाल देता है, लेकिन जब सुबह होती है ये इंसान उठता है अपने लोगों में ठार से कहता है कि कल रात में मैंने इस गुनाह कर दिया है, हालांकि अल्लाह ने रात के किए हुए गुनाह पर पर्दा डाल दिया था। अपने गुनाहों को सीना ठोक के बोलना, 10 मिनट में दिला तुम जी तुमको लोन कौन सी बैंक से होना, बोलो मेरी सारी उम्मत खैर से रहेगी सिवाय इन लोगों के जो खुले हम गुनाह करे। घर खाली कराना है, एक दिन का टाइम दियो बस, खुलेआम गुनाह को कारोबार बना लिए, सीना ठोक के काम हो रहा, सारी उम्मत खैर से रहेगी सिवाय उनके जो खुले आम गुनाह करेंगे, हालांकि अल्लाह उनके गुनाहों पे पर्दा डाला रखेगा, लेकिन वो पर्दों को उठा देंगे, बताएंगे दुनिया को हम ये करने वाले हैं। समझो तुम्हारे ईमान का लेवल गिर गया। फिर क्या मिजाज होता था, सूरह बकरा सूरह नंबर 74 में अल्लाह ने, सूरह बकरा आयत नंबर 74 में अल्लाह ने कहा कि फिर उसके बाद तुम्हारे दिल सख्त हो गए, अरे गोया पत्थर जैसे सख्त हो गए। फिर अल्लाह ताला पत्थर की मिसाल देके कहते हैं, सुनो अरे पत्थरों में तो सख्ती है, लेकिन पत्थरों में बास पत्थर ऐसे हैं जो अल्लाह के खौफ से चट्टानों से लुढ़क जाते हैं, और बास पत्थर ऐसे हैं जो अल्लाह के खौफ से फटकर चश्मा छोड़ देते हैं। मगर तुम्हारे दिल नरम नहीं हो रहे, समझो ईमान के लेवल पे गिरते चले जा रहे हैं तुम। सहाबी अल्लाह के नबी सल्लम के पास आए, समझो जिन बातों पे अल्लाह पर्दा डाल दिया, पर्दा दलेवा रहने दीजिए एंटी अहमद गुनाहों पे, क्योंकि कई गुनाह ऐसे हैं जो हम सोचते भी नहीं अल्लाह बख्श देता। उन लोगों के लिए हदीस अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो सो नसीहत की जो सो बात है, जो गुनाहों में आगे बढ़ गए और ठाट के साथ कर रहे हैं, तुम्हारा ईमान का लेवल गिरते जा रहा, तुम कमजोरी पर पहुंच गए ईमान के, हालांकि तुम्हारी जबान से अल्लाह पर करार निकलेगा, तुम सजदे में जाओगे रुकू में जाओगे, लेकिन ईमान का लो तुम्हारा कम है। एक साहबी अल्लाह के नबी सल्लम के पास है, कहा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुझसे गुनाह हो गया, हद लगा दीजिए, हद कोड़े
लैशेस कोई बड़े गुनाह पे झलकते। कहा अल्लाह के नबी सल्लम हद लगा दीजिए, मुझे पाक करिए, इस गुनाह के आखिरत में अजाब से बचना चाहता हूं, पाक कर दीजिए। रसूलुल्लाह सल्लम पलट गए, वो फिर सामने क्या कहा, अल्लाह के नबी सल्लम मुझे हद लगा दीजिए। आप तीसरी मर्तबा पलट गए, फिर सामने क्या कहा, अल्लाह के नबी सल्लम हद लगा दीजिए। उतने में इकामत हुई, अल्लाह के नबी सल्लम मुसल्ले पर चले गए, जमात खड़ी हुई, ये शख्स ये सहाबी भी आए और जमात के साथ नमाज पढ़ी, सलाह हुई, अजगार खत्म हुए। रसूलुल्लाह सल्लम जैसे नबी मस्जिद नबी सल्लम के बाहर निकले, दौड़े दौड़े सहाबी उनके पीछे गए, कहा अल्लाह के नबी सल्लम मुझे हद लगा दीजिए। खतन भी अल्लाह के नबी सल्लम उसके गुनाह से पर्दा नहीं उठाई, नहीं पूछे कि तूने क्या किया। पूछा क्या, तू जब निकला था मस्जिद के लिए तो क्या घर से वुदू कर कर निकला था? कहा अल्लाह के नबी सल्लम घर से वुदू कर कर निकला। कहा जब जो जमात खड़ी हुई, क्या तू हमारे साथ जमात में खड़ा होकर सलाह पढ़ा? कहा अल्लाह के नबी सल्लम जमात में खड़े होकर सलाह अदा की। कहा अगर तू जब घर से निकला, वुदू कर कर निकला, चलता हुआ आया, जमात के साथ सलाह पढ़ी, तो अल्लाह ने तेरे इस गुनाह की मगफिरत फरमा दी जिस पे अब तक पर्दा डला हुआ है। ऐसे गुनाह निकल जाते धोखे अदीदा ने मिलत सिर्फ नमाज के जरिए। मेरी सारी उम्मत खैर से रहेगी सिवाय उन लोगों के जो ठाट के साथ गुनाह करे। खुलेआम गुनाह जो आदत बन चुकी उनको छोड़ दीजिए। इसलिए अगर ये चीज आ गई हम में तो उलमा ने कहा समझो तुम ईमान के निचले लेवल पे जा रहे। दूसरी निशानी उलमा ने यह बनाई कि अपने ईमान का जायजा लेने की, अगर समझो कि उन छह बातों पर ईमान कमजोर हो गया तो ये बात तुम्हारे अंदर आ जाएगी, तुम्हारी जुबान से अल्लाह का जिक्र निकलेगा, तुम सलाम फेरते ही अल्लाहु अकबर अस्तग़फिरुल्लाह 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 कहोगे। तुम्हारी जुबान से अल्लाह का जिक्र निकलेगा, तुम्हारे सजदों में तुम अल्लाह से दुआ करोगे, तुम हाथ उठाकर वितर में दुआ करोगे, लेकिन जिसका तुम जिक्र कर रहे हो तुम्हारी तवज्जो उसकी तरफ नहीं होगी। समझो ये चीज आ गई तो तुम्हारा ईमान गिर गया। सुभान अल्लाह व बिहम्दिही ही सुभान अल्लाह अज़ीम पढ़ेंगे अपन, लेकिन सजदे से उठते सब सलाम फिरते पहला काम ये रहता, व्हाट्सएप का नोटिफिकेशन भी चेक होता रहता, अस्तग़फिरुल्लाह व तूबु इलैह अस्तग़फिरुल्लाह व तूबु इलैह। पहली चीज हाथ में सजदे के बाद अगर आज मेरे और आपके हाथ में सलाम के बाद है तो व्हाट्सएप का नोटिफिकेशन है और जबान पे अस्तग़फिरुल्लाह अस्तग़फिरुल्लाह अस्तग़फिरुल्लाह। उलमा ने कहा ये तेरे ईमान की कमजोरी है, तेरी जबान पे अल्लाह का जिक्र है, तेरी जबान पे अल्लाह का नाम है, तेरी तवज्जो अल्लाह की तरफ नहीं है। सुभान रब्बिल आला सजदे में है, कौन है आला, सब्बिहिस्म रब्बिकल आला, वो रब की तरफ तवज्जो नहीं है। सुभान रब्बिल अज़ीम है, कौन है वो अजमत वाला रब। अरे सजदे तो दुकान का हिसाब लगाने की सबसे परफेक्ट जगह है, घर के झगड़े टालने की सबसे परफेक्ट जगह है सजदे रुको है। कायदा तो बस पूछो मत, अत्तहिया जितना लंबा होते गए उतनी अच्छी अपने लिए फायदे वाली बात। समझो ईमान कमजोर हो चुका जब जबान पर अल्लाह का जिक्र है, जब जबान पर सजदे में अल्लाह का जो सो जिक्र है, ना सजदे में अल्लाह की तरफ तवज्जो है, ना जो सो सलाम फिरने के बाद अल्लाह की तरफ तवज्जो है, ना दुआ उठती है वितर में तो अल्लाह की तरफ तवज्जो। उलमा ने कहा समझो ईमान गिर गया, यही तो मकसद है। वमा खलक़तुल जिन्ना वल इंसा इल्ला लियअबुदून, हम इबादत के लिए पैदा किए इंसान और जिन्ना, तुमको कैसी ऐसी कि तुम्हारी जुबान पर सुभान रब्बिल आला है मगर कैफियत कहीं और है। ये इबादत के लिए नहीं, ये इबादत के लिए। एक शख्स आया काले बाल लेकर अल्लाह के नबी सल्लम के सामने, कहा उमर बिन खत्ताब ने कालों में भी बहुत काले बाल थे, कहा सफेद रंग का लिबास पहन करता, कहा सफेद में भी बहुत सफेद लिबास थे। वो आता हमारे नबी से पूछता मन इस्लाम, कहो इस्लाम क्या है। अल्लाह के नबी सल्लम जवाब देते, कहता काल असद्दक्ता, तुमने सच कहा। फिर पूछता मन ईमान, कहो ईमान क्या है। रसूलुल्लाह सल्लम ने कहा छह अरकान ईमान के हैं। वो सुनकर कहता है काला सद्दकता, तुमने सच कहा। वो शख्स पूछता है मन एहसान, बताओ एहसान क्या है।
इसके लिए आए मैं और आप दुनिया में। रसूलुल्लाह सल्लम ने कहा, सारी दुनिया के उलमा ने कहा, एहसान के मायने इतने आसान अल्फाज में रसूलुल्लाह सल्लम सिवा कोई नहीं बता सकता। कमन एहसान क्या है? कहा रसूलुल्लाह सल्लम ने, एहसान ये है कि तुम जिंदगी के हर मामलात में अल्लाह से ऐसे डरो गोया तुम अमल करते वक्त में अल्लाह को देख रहे हो, या कम से कम ऐसा कि अल्लाह तुम्हें देख रहा है। सजदे में है तो ऐसे गोया मैं सजदे में अल्लाह को देख रहा हूं, या कम से कम वो कैफियत नहीं आ रही तो इतनी थी आ जाओ कि हमारे सजदे के वक्त अल्लाह हमको देख रहा है। सलाम फेरने के बाद जबान पे अज़कार है तो गोया ऐसे कि रब तुझे देखते हुए अज़कार पढ़ रहे हैं, या कम से कम ऐसे कि रब तू हमें देख रहा है हम अज़कार पढ़ रहे हैं। मस्जिद में मैं खुतबा दूं तो ऐसे, आप खुतबा सुने तो ऐसे कि रब हम तुझे देख रहे हैं, या कम से कम ऐसा कि रब तू हमें देख रहा है। क्या कैफियत होंगी सुन, सहाबा जब रसूलुल्लाह को सुनते तो ऐसा बैठते कि गोया सरों पे परिंदे हैं हरकत देते उड़ जाएंगे। उस शख्स ने कहा, काल सद्दकता, तुमने सच कहा। उमर बिन खत्ताब परेशान हुए, कौन है जो नबी को दीन सिखाता है? नबी सल्लम ने कहा, उमर तुम जानते हो शख्स कौन था? कहा नहीं। कहा उमर, ये जिब्रील अलैहिस्सलाम थे जो अल्लाह की तरफ से तुम्हारा दीन सिखाने भेजे गए थे। कौल सद्दकता, कौन कह सकता है रसूल को सिवाय जिब्रील के, और वह भी अल्लाह के हुक्म पर। कौल सद्दकता, तुमने सच कहा। मन एहसान, आज मुझको जरूरत है तो एहसान की जरूरत है। मामलात हो, गुफ्तगू हो, लेन देन हो, अकायद हो, अखलाक हो, इबादत हो, मामलात हो, हर एक में एहसान। समझो ये नहीं है, अगर अज़कार जबान पे है, दुआ जबान पे है, मगर तवज्जो में वो नहीं है जिसका नाम लिया जा रहा है, तो समझो ईमान गिर चुका। आखिरी निशानी तो कहीं है, तीसरी बात जो ईमान गिर जाने वाली अलामत है वो ये। कहा शेख ने, जब इस्लाम के खिलाफ कोई बात तुम्हारे सामने आए, जब शरीयत का मजाक उड़ाया जाए, चाहे घर के अंदर घर के बाहर हिंदुस्तान की हुकूमत के जरिए, और तुम्हारे दिल में तकलीफ नहीं होती तो समझो ईमान गिर गया तुम्हारा। बीवी को देख रही, आईब्रोज बनाते जा रही, और रसूलुल्लाह सब ने कहा उस औरत पर अल्लाह की लानत होती है जो आंखों के ऊपर के बाल बनाती है, तुम्हारे दिल में तकलीफ नहीं होती, समझो ईमान गिर गया। बाप भी बैठा, बीवी भी बैठी, जवान बेटी भी बैठी, जवान बेटा भी बैठा, और सब बिग बॉस का तमाशा टीवी पे देख रहे हैं, समझो ईमान गिर गया तुम्हारे अंदर। बेहयाई बात देख रहे हैं, दिल में तकलीफ नहीं हो रही। हुकूमत ने कहा, अब तो प्राइम मिनिस्टर ही बोल दिया यहां का, कि मुसलमान औरतों पे ये तलाक के मसले से जुल्म होने नहीं दूंगा, इसको कौन दिए बे इजाजत है? कुरान पे डायरेक्ट अटैक है ये। होश में है क्या चल रहा हिंदुस्तान में? कुरान पे डायरेक्ट अटैक, कि आ गई तलाक की बात क्या है, ये हलाला क्या है, एक से ज्यादा शादियां क्या है, हटाओ। और तुम जैसे गाय के पाड़े खाने में छे भी, तुम्हारे भेजों में इतना गूद चढ़ गया गायों का कि तुमको समझ नहीं आ रहा अखबारों के जरिए क्या चल रहा, तुमको समझ नहीं आ रहा न्यूज चैनल्स में क्या चल रहा, कुरान पे डायरेक्ट हमला हो गया। क्या है सिविल कोड, क्या है मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड, तुमको जूने चढ़ रही, जूने चढ़ रही, तकलीफ नहीं हो रही, समझो ईमान गिर गया। इसलिए तो हैदराबाद की आवाज नहीं उठ रही। अरे अफसोस, ये जमात से आवाज नहीं उठी अब तक, क्या ईमान गिर गया कि तकलीफ नहीं हो रही कि कुरान की आयत पे उठकर हिंदुस्तान का प्रधानमंत्री कहता है ये तलाक क्या है जी, पर तुम सो रहे। ताज्जुब की बात है
ये लागैर और ऐदी यट्टी पने की जिंदगी छोड़िए, जरा होश में रहिए। आप अमल नहीं कर रहे हैं बोल के आप फुर्सत में, जो अमल कर रहे हैं उनको तकलीफ हो रही है। आप पहले इल्म और अमल दोनों की तरफ आइए, फिर आपको भी तकलीफ होना शुरू होगी। समझिए, अगर ये चीज़ आ गई तो ईमान गिर गया। खाली कुरान गलत पढ़े तो क्या हुआ देखिए। उमर बिन खत्ताब और मस्जिद नबी में है, एक साहबी सूरह फुरकान पढ़ रहे हैं वैसा जैसा नबी सल्लम उनको सिखाए। उमर बिन खत्ताब सुनते बैठे, इनकी नमाज हो गई थी तो कहने लगे मुझे ऐसा गुस्सा आया क्योंकि वो सूरह फुरकान गलत पढ़ रहा था। मेरा जी चाहता कि नमाज से खींच कर उसको ले जाऊं नबी सल्लम के पास, लेकिन मैं सब्र करता रहा यहां तक कि वो नमाज खत्म कर दिया। जैसे नमाज खत्म किए गले में हाथ डाले, खींचते हुए रसूलुल्लाह सल्लम के पास ले गए। कहा अल्लाह के नबी सल्लम, सूरह फुरकान गलत पढ़ रहा है। कहा उमर इसका गला छोड़ो, छोड़े। कहा पढ़ो तुम सूरह फुरकान। वो साहबी पढ़े सूरह फुरकान। रसूलुल्लाह सल्लम ने कहा कुरान ये ठीक पढ़ रहा है। उमर से कहा तुम पढ़ो सूरह फुरकान, मैंने तो मेरी सरह सिखाया। वो सूरह फुरकान पढ़े। कहा उमर तुमने भी सही पढ़ा, तुमने भी सही पढ़ा। कुरान मजीद 7 अलग अलग किरातों में नाजिल हुआ, तुम दोनों सही हो। बताने का मकसद ये है, खाली जेर की जगह जेर हो गया तो इतना उनको गुस्सा आता था। और यहां बोल रहे हैं ये आयत भी नहीं, दो दो पे बात आ गई। एक से जायद शादी भी नहीं करना, अगर ये रूल आया तो दूसरे दिन ही करना, याद रखो। दिल में तकलीफ नहीं हो रही अगर, रसूलुल्लाह सल्लम ने कहा कि इन मुसलमान के सामने जब बुराई हो तो अपनी जुबान से रोक, आवाज लगाओ लॉ कमीशन को हिंदुस्तान के, मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड के जरिए आवाज लगाओ, अपनी जमातों के जरिए आवाज लगाओ कि हम खाली ईद की नमाज पढ़ने के बाद से रह गए। आवाज उठाइए, अल्लाह की शरीयत के खिलाफ बात आ गई, नहीं तो हाथ से रोको, कलम चलाओ, तुम्हारा लॉ कमीशन को लेटर डालो। नहीं, कम से कम दिल में बुरा सोचो, ये ईमान का निचला दर्जा है। यहां भी बुरा नहीं आ रहा तो समझो तुम किस हैसियत पे खड़े हुए दुनिया के अंदर। अपना जायजा लीजिए ईमान का। और रब्बना ला तुज़िग़ क़ुलूबना बादा इज़ हदैतना व हब लना मिन लदुनका रहमा इन्नका अंतल वहाब व आख़िरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। إن الحمد لله الحمد لله حمدا طيبا كثيرا مباركا فيه وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون ولذكر الله أكبر.